एक छोटे से गांव में दो भाई रहते थे, सोम और देव। दोनों का दिल एक था और दोनों की दुनिया भी एक थी। भैया आप आगे चलो, मैं आपका हाथ कभी नहीं छोड़ूंगा। मैं जब तक हूँ देव, तुझ पर आज भी नहीं आने दूंगा। पर वक्त बदला और हालात ने उनकी मासूमियत छीन ली। पिताजी के गुजरने के बाद घर की सारी जिम्मेवारी सोम पर आ गई। बड़े भाई ने खून पसीना बहाया ताकि छोटा भाई पढ़ सके। भैया की मेहनत को मैं खराब नहीं होने दूंगा, बड़ा आदमी बनूंगा। सोम की ठका देव की कामयाबी के ख्वाब देखकर दूर हो जाती। साल बीतते गए और दोनों भाई बड़े हो गए। देव अब शहर का एक बड़ा इंजीनियर बन चुका था। मेरा भाई आ गया, शहर का सबसे बड़ा बाबू। पर शहर की हवा ने देव के दिल का रास्ता बदल दिया था। भैया आंगन में सबके सामने ऐसे गले मत लगाया करो, मैले कपड़े हैं। सोम के कान तरस गए थे उस पुरानी हंसी के लिए। हमें इस पुराने मिट्टी के घर को तोड़कर नया मकान बनाना होगा। नया घर तो ठीक है देव, पर ये बीच में लाइन कैसी है? वो बंटवारा है भैया, हम दोनों का हिस्सा अलग होना चाहिए। बंटवारा, ये शब्द सोम के कानों में तीर की तरह चुभा और फिर मिट्टी का वो आंगन बंटवारे की ईंटों से भर गया। एक ही जमीन पर दो अलग किस्मतें लिखी जाने लगी। तुझे पढ़ने के लिए मैंने अपनी जवानी खेत में गाड़ दी और तू घर बांट रहा है। मैंने भी दिन रात पढ़ाई की है भैया, आपका खेत अब मेरे हिस्से के बराबर नहीं। प्यार का जगह अब घमंड और लालच ने ले ली थी। दीवार खड़ी होने लगी, पहले जमीन पर फिर उनके दिलों में। अब दोनों भाई एक दूसरे के लिए अजनबी बन चुके थे। जिसे मैंने अपनी जान से बढ़कर चाहा, उसने मुझे मेरी औकात दिखा दी। भैया पुरानी सोच के हैं, उनके साथ रहना मेरी ग्रोथ के लिए ठीक नहीं। कुदरत ने उन्हें रोकने की कोशिश की, पर इंसानी जिद के आगे सब बेअसर था। सोम का खेत अब पहले जैसा हरा भरा नहीं रहा, क्योंकि दिल में नफरत थी। देव ने शहर में अपनी नई फैक्ट्री शुरू कर दी। पैसा तो था, पर सुकून का एक लम्हा भी पास नहीं था। देव एक बार पानी दे दे। देव के पैर दीवार की तरफ बढ़े, पर घमंड ने वापस खींच लिया। नहीं, उन्होंने मुझे बद्दुआ दी थी, मैं क्यों जाऊं? रिश्तों की बुनियाद जब हिलती है तो सबसे पहले इंसानियत गिरती है। सोम ने हार नहीं मानी, पर उसका शरीर टूट चुका था। देव उसके पास से निकल गया, जैसे सोम कोई अनजान राही हो। ये वही देव है जिसे मैंने चलना सिखाया था। दोनों के बीच की दीवार अब और ऊंची और पक्की कर दी गई थी। अब तो एक दूसरे को देखना भी गुनाह हो गया था। ये तार मेरे जिस्म पर नहीं, हमारे बचपन पर लगे हैं। देव कामयाबी के नशे में अंधा हो चुका था, पर नशा तब उतरता है जब किस्मत अपना खेल लिखती है। सर, फैक्ट्री में बहुत बड़ा नुकसान हो गया है, हम बर्बाद हो गए। क्या? ये कैसे हो सकता है? मेरी सारी दौलत। देव का बिजनेस पार्टनर उस धोखा देकर सारा पैसा ले भगा था। जो शहर उसे अमीर बनाता था, आज उसी शहर ने उसे सड़क पर ला दिया। मेरा सब कुछ चला गया, अब मैं कहाँ जाऊं? उसकी आखिरी उम्मीद अब सिर्फ वही आंगन था जहां उसने दीवार खड़ी की थी।